नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेद बताना मैं डॉक्टर विशाल शिवरे आप सभी का सदैव स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम हमें एक ऐसी बीमारी है जो जब वह सबको होती है, इसको अपन खांसी कहते हैं, कास कहते हैं। खांसी भी दो प्रकार की होती हैं जो जनरली हम गिनते हैं। एक होती है आपको कफ के साथ खांसी होना और एक होती है सूखी खांसी होना। कफ के साथ जो खांसी होती है उसमें हम जनरली होम रेमेडी हनी टेस्ट का उपयोग कर सकते हैं या फिर अपन आप सीतोपलाई चूर्ण का उपयोग करते हैं। जनरली ये सब चलता ही है। पर सूखी खांसी में अक्सर हम कोई अपना उपयोग नहीं कर पाते, कोई भी मेडिसिन का चुनाव नहीं कर पाते। तो आज ऐसी मेडिसिन के विषय में मैं आपको बताऊँगा जो आपको इस सूखी खांसी से आपको निजात दिलाएगी और आपके श्वास रोगों पर भी काम करेगी। ऐसी मेडिसिन का नाम है एलादी गुटिका। एलादी यानी इलायची, इलायची से बनी गुटिका है, इसलिए इसको एलादी गुटिका कहा जाता है। एला व इलायची को कहते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको एलादी गुटिका के विषय में इसका कंपोजिशन बताऊंगा, इसके गुण बताऊंगा और इसमें जो भी एलादी गुटिका के क्या क्या उपयोग हैं इसके विषय में बताऊंगा। तो इस शुरू से लेकर आखिर तक इस वीडियो में बने रहिएगा। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके लाइक शेयर बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि इस तरह कंटेंट आपको मेरे चैनल पर मिलते रहते हैं। तो शुरू करते हैं एलादी गुटिका। एलादी गुटिका में सबसे पहले उसको हम इसके घटक द्रव्य देखते हैं। तो घटक द्रव्य देखिए, जैसे कि इसको एला रहता है, एक भाग त्वक पत्र रहता है, एक भाग त्वक पपली यशी मधु खजूर, ये सब 8 भाग रहते हैं। और आपके दक्षा 8 भाग और शर्करा 8 भाग और मधु ये यानी शहद, ये सब इसमें 8 भाग रहते हैं। इस तरह से हम इसको मिला के एलादी गुटका बनाते हैं। अब इसका बताते हैं इसके क्या क्या उपयोग हैं। जैसे कि पित्त कफ शमन हेतु उपयुक्त एला त्वक पत्र त्वक आदि द्रव्यों से संयोग एलादी गुटका श्वास कास और में यह सुखदायक राहत देने के साथ विकृति कफ को बाहर निकालने से लाभदायक होता है। तो जैसे कि आपको सांस में फायदा करेगा और आपका जो विकृत कफ, अगर कफ भी रहेगा तो कफ को भी बाहर निकालेगा। और बेसिकली एलादी गुटका है तो इसकी आपकी सूखी खांसी को फायदा करेगा। इसके बाद आपके यहाँ पे बाहर निकलने के बाद लाभदायक होता है एलादी गुटका स्वर भेद, यानी आपका सुनने की क्षमता, अगर इसको स्वर भेद जो सुन नहीं पाते, पपड़ यदि बेसुरा स्वाद को सुनाई देता है तो उनके लिए फायदा करती है। रक्तपित्त के लिए फायदा करती है। आपको पार्श्वशूल यानी आपको पसलियों में दर्द है तो भी आपको फायदा करेगी। क्षतज क्षयज यानी आपको किसी कारण से भी, अगर खांसी के कारण या किसी कारण से क्षयज यानी आपको ट्यूबरक्लोसिस या ऐसी बीमारी भी अगर आपको होगी तो उसमें भी ये फायदा करेगी। और इसके बाद अब देखेंगे हिसाब से पाचन, पित्त शमन और कफ शमन आदि करती है। पाचन का काम भी करेगी आपका ये, और पित्त शमन भी करेगी। एलादी गुटिका श्वास और हिक्का में बहुत उपयोगी है। ये इसके फीचर्स है। और उपयुक्त देख लीजिए, स्वर भेद, हिक्का का सांस फूलना, क्षय रोग यानी ट्यूबरक्लोसिस, कास से संबंधित सीने में दर्द, हल्ला, छर्दी यानी उल्टी आना, और रक्तपित्त, आपका चक्कर, भूख ना लगना, पिला रोगों में आदि। और आम वात में भी इसका हम कई जगह इसका उपयोग करते हैं। आम वात में रोमेटोइड अर्थराइटिस में भी इसका हम उपयोग करते हैं। तो ये इसके फीचर है। मात्रा देखिए, 1 से 2 गोली दिन में 2 से 3 बार उचित अनुपात के मधु कोष्ठ जल के साथ चिकित्सक के सलाह अनुसार इसको लेना चाहिए। और बेसिकली इस मेडिसिन को देने के लिए कास में देता हूँ तो चूसने के लिए देता हूँ। व्यक्ति चूस के इसको अपना जो भी रोग होता है वो ठीक कर सकता है। इसके बाद इसकी उपलब्धता 60 गोलियों में है। ये कई कंपनियों में आती है, धूपेश्वर भी आती है, पतंजलि भी आती है, और भी कई डाबर और वैद्यनाथ में भी आपको ये मिल जाएगी। मेडिसिन की कई कमी नहीं है, आप इसको उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी मेडिसिन का हमको उपयोग करना चाहिए क्योंकि ये मेडिसिन बहुत महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, लेकिन मैं फिर भी कहूँगा कि कोई भी मेडिसिन लेने के पहले एक बार चिकित्सक का परामर्श अवश्य ले लें। और अगर आप मुझसे पेड कंसल्टेंसी चाहते हैं तो इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। संपर्क ना करके आप पहले व्हाट्सएप पे डालिए, उसके बाद मैं आपको अपने प्रॉब्लम बताइए, उसके बाद मैं आपके प्रॉब्लम्स को समझूंगा, समझने के बाद मैं आपको ट्रीटमेंट दूंगा। और इसके बाद अगर इसमें आपको ऑनलाइन फीस पे करनी पड़ेगी इसी नंबर पर। तो दोस्तों, तभी आप कॉल कीजिएगा, तभी आप संपर्क कीजिएगा जब आपको ट्रीटमेंट प्रॉपर कराना हो, अन्यथा कॉल ना कीजिएगा। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं इस वीडियो को विराम देता हूँ। मिलता हूँ अगले वीडियो में। धन्यवाद।